तो आज के इस वीडियो में हम कर रहे हैं प्याज की बीज की रोपाई। तो ये प्याज का बीज है और आज हम इसे मिट्टी में लगाने वाले हैं। ये प्याज बीज तैयार किया हुआ है तो इसको तकरीबन 80 से 90 दिन लगेंगे इसका फल बनने में। और ये टोटल 1 किलो प्याज है और इसे आज हम थोड़ी दूर में लगाएंगे। तो ये रहा, थोड़े कुछ पौधे हमने लगा लिए हैं और बाद बाकी के जो बचे हुए वो पौधे धीरे धीरे करके सब में लगाने हैं। तो ऐसे वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें और शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ।